बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम बुखार है तो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ मैं एक ज़बरदस्ती रेमेडी। इसका इलाज सिर्फ है ये 1 कप चाय या कहवा जो मैं बनाने चाह रही हूँ। इंशाल्लाह ये दवाई से भी तेज़ काम करेगा और बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी है ये चाय इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करेगी और साथ में जितने भी वायरल इन्फेक्शन के असरात हैं उनको ख़त्म करेगी। इसे बनाने के लिए अदरक ले लिया है मैंने 1.5 इंच का टुकड़ा। इसे चूल्हे पे हम जला लेंगे, इसका छिलका हमने जला लेना है। सेहत के हवाले से अदरक बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये इम्यून सिस्टम को क़ुव्वत मदाफ़त को बढ़ाता है। इसके अलावा जितने भी सांस के मसाइल हैं उन्हें ये ख़त्म करता है। डिफरेंट बस अदरक है उन्हें मैंने जला लिया, उसका छिलका रिमूव कर लेते हैं। इससे जो है अदरक का जो फ्लेवर है वो भी बढ़ जाता है और खुशबू भी बहुत ज़्यादा इसकी बढ़ जाएगी। डिफरेंट इसका छिलका उतार लेने के बाद इसे मैंने ब्रीक स्लाइसिस में कट कर लेना है ताकि कहवे में चाय में इसका जो अर्क है वो बहुत अच्छी तरह निकल आए। आप चाहें तो इसे ब्रीक ग्रेटर से कद्दूकश भी कर सकते हैं। बिल्कुल थिन स्लाइसिस में मैंने इसे कट कर लिया है। चले चाय बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए मैंने 2.5 कप पानी ले लिया है एक पैन में। पानी में अब मैं ऐड करूँगी 3 अदद लौंग। इसके अलावा इसमें जाएगा 1.5 इंच का टुकड़ा दालचीनी का। बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी है। दालचीनी के भी बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। ये नज़ला ज़ुकाम खांसी में बहुत मुफीद है। इसके साथ में इसमें ऐड कर दूँगी थिन स्लाइसिस में कट किए हुए अदरक के पीसीस। हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ 2 चाय का चम्मच। ऑर्गेनिक हल्दी है, आप चाहें तो साबुत हल्दी भी इसमें, कच्ची हल्दी भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के साथ बस हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे पकाएंगे इतना कि 2 कप पानी रह जाए। अगर आप इसे पकाएंगे नहीं तो इसमें जितने भी मैंने इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं उनका जो असर है वो अच्छे से नहीं निकलेगा पानी में, जिससे जो चाय इतनी बेनिफिशियल नहीं होगी। इसलिए आपने इतना पकाना है कि जो आधा कप पानी है वो ड्राई हो जाए और 2 कप पानी रह जाए। जी जो चाय है वो बहुत अच्छी सी पक चुकी है। फ्लेम ऑफ कर देते हैं। डिफरेंट जिसे मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ यहाँ पे 1 कप में। अभी ये कहवा बन के हमारा रेडी नहीं हुआ, इसमें मज़ीद इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। ये कहवा ऐड करने के साथ इसमें मैं ऐड करूँगी लेमन। यहाँ पे आधा लेमन इसमें स्क्वीज़ कर दूँगी। लेमन ऐड करने से इससे बिल्कुल भी आपका गला ख़राब नहीं होगा, फ़ायदा ही देगा क्योंकि इसमें विटामिन सी है और इसके अलावा गले के जो इन्फेक्शन है उन्हें ख़त्म करता है। डिफरेंट अब इसमें मैं ऐड कर दूँगी बहुत ही अहम इंग्रेडिएंट शहद हनी ऐड करूँगी इसमें मैं आधी चाय का चम्मच। बिल्कुल ऑर्गेनिक शहद यूज़ कीजिएगा, फिर ही आपको फ़ायदा होगा। इसे मिक्स कर लेंगे। जी फ्रेंड्स, ये हमारी नज़ला ज़ुकाम बुखार खांसी की नेचुरल कुदरती जो रेमेडी है वो बन के रेडी है। इस चाय को आपने सुबह शाम लेना है, नीम गर्म इस्तेमाल कीजिएगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। रखिएगा अपनी दुआ में याद। अल्लाह हाफिज़।